जय श्री महाकाल। आवाज आएगी आपको बिल्कुल सटीक। सट्टा लॉटरी का जो भी नंबर आप चाहते हो वो आपको सटीक मिलेगा। और पूरे यूट्यूब पर ये अमल पहली बार मैं अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि ये मेरा पर्सनल सीक्रेट डायरी का अमल है और ये देवी की हाजिरी का है, जो कि हाजिर तो होती है लेकिन उसकी आवाज आपको कानों में आएगी। और जो भी चीज़ आप इससे पूछना चाहते हो, सट्टा लॉटरी तो ये बताएगी ही। अगर कोई आप बिजनेस करना चाहते हो, बिजनेस में क्या प्रॉफिट कैसे होगा, तो उसके बारे में भी बताएगी। कोई अगर सामने खड़ा व्यक्ति आपके बारे में क्या सोच रहा है, उसका भी रहस्य को उजागर कर देगी। बहुत सारी ऐसी चीज़ें ये बताती रहती है। और ये जो क्रिया है इतनी ज़बरदस्त है, अगर आप इसको ग्रहण में करना चाहते हो तो ग्रहण में आप इसको एक ही दिन में सिद्ध कर लोगे, ठीक है ना, वरना आपको फिर 21 दिन लगेगा। अगर आप इसको ग्रहण में करना चाहते हो तो बहुत बढ़िया समय है अभी, क्योंकि चंद्र ग्रहण है और कम समय का है। तो ग्रहण में आप इसको आप सिद्ध कर सकते हो, ठीक ना। और जो मेरे भाई कर्ज में दबे हुए हैं उनके लिए ये रामबाण की तरह साबित होगा। खासकर कर्ज वालों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ये चीज़ है, ठीक है ना। तो आप इसको बढ़िया बिंदास करिए। लेकिन पहले पहले तो मैं आपको अमल बता देता हूँ, साधना दे देता हूँ, ठीक है ना। उसके बाद में फिर इसके बारे में कुछ और चीज़ें आपको बताना है। तो बढ़ते हैं बिना किसी देरी के वीडियो में। और जिसने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है ना। तो इसमें करना क्या है, सबसे पहले तो ये चीज़ जान लो कि इसमें एक 8 वर्ष पुराना, 8 वर्ष पुराना आपको इसमें एक सफ़ेद आग का एक पौधा देखना है, जो कम से कम 8 साल पुराना होना चाहिए। 8 साल पुराना, ठीक है ना। कम से कम 8 साल पुराना होना चाहिए। इससे ज़्यादा हो सकता है लेकिन कम नहीं होना चाहिए। यही साधना की खास बात है। एक सफ़ेद आग का जो पौधा है 8 वर्ष पुराना होना चाहिए। सफ़ेद अकहुआ वो वाला नहीं, जो एक और आता है। आपको बस सफ़ेद अकहुआ चाहिए, ठीक है ना, सफ़ेद आंकड़ा। जिसे हम आग का पौधा भी बोलते हैं, सफ़ेद आग का पौधा 8 वर्ष पुराना होना चाहिए। वहां पर आपको ग्रहण के वक्त जाना है। अगर ग्रहण, देखो इसमें एक चीज है, ग्रहण पूरा लगा होना चाहिए, ठीक है ना, पूर्ण लगा होना चाहिए पूरा। उसमें आप इसको कर सकते हो। इसमें माला क्या रहेगी, इसमें रुद्राक्ष की माला से कर सकते हो, ठीक है ना। रुद्राक्ष की माला हो, काउंटर मशीन से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अगर माला आपके पास नहीं है तो, लेकिन ज्यादातर रुद्राक्ष की माला हो तो अच्छी बात है, इस फटेक की चल जाएगी, ठीक है ना। काले हकीक किस नहीं करना, ध्यान रखना। अब इसमें आपको सामग्री क्या लगेगी वो चीज जान लो। एक आपको काली छड़ी बनाना है। काली छड़ी किसकी, जो अरंड की जो लकड़ी होती है, ठीक है ना। जो अरंड की लकड़ी होती है, आपको 1-1.5 फीट की लकड़ी लेना है और उस पे आप काला कलर कर लीजिए, या फिर आप काला टैप को आपको लपेट लेना है, ताकि वो छड़ी जो है वो काली हो जाए, काली डंडी बन जाए, ठीक है ना। आओ, और इसमें 5 आपको ड्राई फ्रूट चाहिए, ठीक है ना। 5 ड्राई फ्रूट कोई सी भी ले लेना, ठीक है ना, बाजार में मिल जाते हैं। और इसमें एक गुलाब का फूल ले लीजिए। 5 प्रकार की आपको मिठाई लेना है, ठीक है ना। और खुशबू के लिए आप जबरदस्त बढ़िया अच्छी सी जो खुशबू है उसकी आपको धूप बत्ती लेना है, गुलाब की। गुलाब की आपको धूप बत्ती ले लेना है, खुशबूदार होनी चाहिए बढ़िया अच्छी सी, ठीक है ना, जिसमें खुशबू आए। ये आपको इन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। लकड़ी को आप दिन में पहले ही बना लीजिए, ठीक है ना। एक काली लकड़ी तैयार कर लीजिए, काली छड़ी आपको तैयार करना है। सामान मैंने आपको बता ही दिया है, काली छड़ी आपको चाहिए। और इसमें 5 आपको ड्राई फ्रूट, 5 प्रकार की मिठाई, ठीक है ना, एक गुलाब का फूल आपको चाहिए। और अगरबत्ती ले लीजिए, चाहे धूप बत्ती ले लीजिए, जो आपको बेहतर लगे, ठीक है ना, दोनों में से। अब आपको ग्रहण के वक्त पे उस पेड़ के पास जाना है। वहां की पहले दिन में साफ सफाई कर लें, ठीक है ना, दिन में ही साफ सफाई कर लीजिए। सबसे पहले वहां जाना है और घेरे का हिसार, उस पेड़ के बगल में ही आपको पहले सबसे पहले घेरा घेरा बनाना है, ठीक है ना। घेरे वाला हिसार आपको करना है, ठीक है ना। जो दायरे वाला हिसार आपको कर लेना है, फिर इसके बाद में जिस्मानी हिसार आपको कर लेना है। दोनों हिसार होंगे, शरीर कीलन भी करना है और घेरे वाला भी आपको लगाना है, ठीक है ना। अब
इसमें जो दिशा रहेगी पूरब दिशा रहेगी, ठीक है ना, पूरब दिशा की ओर मुख करके बैठना है। और इसमें जो वस्त्र रहेगा, जो आसन जो रहेगा, वो इसमें सफेद रखिए, ठीक है ना, सफेद रखिए या फिर काला रखिए, दोनों में से आप जो भी ले सकते हो। वस्त्र आप कौन से पहनोगे ये एक बात है, तो आप कोई से भी कपड़े पहन लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना, बस साफ सुथरे होने चाहिए। इसमें परहेज रखना भाई, ठीक है ना, पूर्ण रूप से इसमें परहेज रखना, इस ब्रह्मचार्य का पूरा पालन रखना, इसमें ध्यान रखना, ठीक है ना। वस्त्र कोई भी हो, लेकिन आसन जो है वो काला होना चाहिए, ज़्यादातर काला हो तो बेस्ट रहेगा। और अगर आप कपड़े जो आपके वस्त्र हैं अगर वो भी काले हों तो और ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है ना। अब आपको घेरे के अंदर बैठ जाना है, सामने आपको एक दीपक जलाना है, ठीक है ना, दीपक आपको जला लेना है सरसों के तेल का, या फिर आप जैतून के तेल का भी जला सकते हो, ठीक है ना। आपको तेल का दीपक जलाना है। जो छड़ी है वो आप अपने पास में आपको रखना है, ठीक है ना, पास में ही रख लीजिए छड़ी को, छड़ी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना इसमें। और जो ड्राई फ्रूट हैं उनको वहीं सामने वहीं पर रख लीजिए, ठीक है ना, एक प्लेट में रख लीजिए, उसमें गुलाब का फूल, मिठाई और ये 5 प्रकार के ड्राई फ्रूट भी आपको रख लेना है। और बढ़िया धूप बत्ती आप जला लीजिए, ठीक है ना, खुशबूदार बढ़िया अच्छी सी धूप बत्ती आप जला लीजिए। और जो मंत्र आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है इसको आपको वहां पर 121 बार पढ़ना है, 121 बार, ठीक है ना, 121 बार आपको पढ़ना है। आपको आवाज आएगी 100, देखो इसमें आवाज कभी भी आ सकती है, चाहे आपकी अगर 100 मंत्र जाप हुआ तब भी आ सकती है, 121 पर भी आ सकती है। अगर 121 पर भी ना आए तो आप बढ़ते रहना, ठीक है ना, करते रहना इसको। देखो 121 हाईएस्ट है, अगर 121 पे ना आए तो आप बंद मत होना, ठीक है ना, आप कम से कम 15-20 मिनट और करना जाप, आपको आवाज़ अवश्य आएगी इसकी, ठीक है ना। जब इसकी आवाज़ आएगी ना कानों में तो इससे आप वचन ले लीजिए, ठीक है ना। वचन लेने का तरीका पूरा मैंने पार्ट लाइन में समझाया है किस प्रकार से इससे वचन लेना है। आप वादा वगैरह ले लीजिए इससे, और वादा लेने के बाद में इससे पूछना कि रोज मैं कितनी बार इस मंत्र को पढूं, ठीक है ना। तो वो अपना तरीका बता देगी कि आप 7 बार, 21 बार, ज़्यादातर ये जो तरीका बताएगी आपको, ये जो तरीका बताती है ये 3 बार का बताती है, ठीक है ना, 3 बार आप मंत्र पढ़िए, मैं हाजिर हो जाऊंगी कान में, ठीक है ना, 3 बार का बताती है। अब किसी को 7 बार या 21 बार भी बता सकती है, लेकिन जो मेरा तजुर्बा रहा है वो 3 बार ही बताती है, ठीक है ना, 3 बार मंत्र पढ़ना है आपको। और उसमें ये ध्यान रखना है कि ये अगर देखो आपने दीक्षा ली है, गुरु दीक्षा ली है, तो आप अपने गुरु से मार्गदर्शन में ही करें, गुरु से पूछ कर करें, गुरु के मार्गदर्शन में ही ये साधना को संपन्न करें, ठीक है ना। जो जिनके गुरु हैं और आप गुरु मार्गदर्शन में करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, ठीक है ना। जिनके गुरु नहीं है तो वो ऐसी चीज़ें बिल्कुल भी ना करें। और ख़ासकर ये चीज़ है कि वहाँ ये सब चीज़ होने के बाद में, अब वो वचन होने के बाद में आपको करना क्या है, जो डंडी है, जो लकड़ी है, अगर वो कहती है कि ये, अब उससे पूछना है आपको वचन होने के बाद में कि ये सामग्री का मैं क्या करूं, तो वो यही बताएगी कि ये सामग्री आप इसी पेड़ के पास रख दीजिए, ठीक है ना। तो आपको सब चीज़ वहीं रखना है, लेकिन वो छड़ी को नहीं रखना है, ध्यान रखना है, जो छड़ी है उसको आपको लाना है साथ में ही, रास्ते में उस छड़ी को हाथ में पकड़ के ही आपको लाना है, ठीक है ना, छड़ी होना जरूरी है। और छड़ी को आप अच्छी जगह रख दीजिए, और घर में कहीं भी रख दीजिए, मतलब फिर उसका कोई काम नहीं, बस घर तक आ गए ना फिर वो छड़ी का कोई काम नहीं, ठीक है ना, लेकिन उसको घर तक लाना है हाथ में पकड़ के, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है इसमें। इसके मेरे पास 4-5 विधान हैं एक ही चीज़ के, और ये चीज़ बहुत ज़बरदस्त है, आप इसको कीजिए। और इसका 21 दिन का भी अमल मैंने अपलोड किया है, 21 दिन का भी है, इसका 41 डेज का भी है, ठीक है ना। और इस चंद्र ग्रहण में आप इसको कर सकते हैं, बाकायदा करिए, कोई दिक्कत नहीं। जय महाकाल, मिलते हैं अगली वीडियो में।